everyone, this is Vikas Kumar. Welcome to Marine Tutor, Marine Engineering Lectures. So this is our second lecture on transformer. So last lectures we were discussed about what is transformer, definitions of transformer, types of transformer, that is step up transformer and step down transformer, and their applications on board ships. So in this lecture we will going to discuss about the whole working principle of transformer. So this is our elementary diagram of transformer. Okay, so yes, again, electrical machines categorized into two parts, rotating machines and electrostatic machine. Rotating machine is again classified into two types, that is motor and generator, and electrostatic machine is classified into one type, that is transformer. So transformer, which come under electrostatic machine. So name itself electrostatic means it is a electrical device but static in nature. So here there is no rotating part. Okay, so because of absence of rotating part, transformer doesn't offer any kind of friction, means there is no friction losses takes place in transformer. Got it? So we can say transformer is a frictionless machine. Yes. Okay, yes, although there is some losses in transformer that we will see later. Okay, so in this lecture, we will going to discuss about the whole working principle of transformer. And yes, in today's lectures, I am going to introduce with you some new terminology, such as what is the total flux in transformer, what is leakage flux, and what is useful flux in transformer, and whole working principle. So let's proceed our lecture. Now, again, transformer is an electrostatic device. Okay, so I am damn sure some doubts and dilemma has arisen on your mind, because my first statement of my definition is transformer is an electrostatic device, and my last statement of my definition is it works under the principle of Faraday law of electromagnetic inductions. But as per Faraday law of electromagnetic induction principle, if there is any relative motion between uniform magnetic field and a set of conductor, then only EMF is induced inside the conductor. Agree? But this is our electrostatic in nature. यहाँ पर हमारे कोई rotating part नहीं है. Everything is in static. Okay? This is our transformer core, which is made up of soft iron. Okay? This is our conductor. Okay? This is our primary circuit. This is our secondary circuit. Everything is in static nature. Okay, यहाँ पर हमारे कोई rotating part नहीं हो रही. There is no relative motions between this magnetic core, or we can say transformer core, and the set of conductor. Actually, this is our set of conductor. No, this is our set of conductor, and this is our what, transformer core. So there is no relative motions between the set of conductor and transformer core. So as per according to first law of electromagnetic induction, as per Faraday, if there is any relative motions between the magnetic or uniform magnetic field and set of conductor, then only induced EMF is produced inside the conductor. But this is our static in nature. Now, यहाँ पर इसकी स्टोरी क्या? Now, take one example. Suppose this is our bar magnet and this is uniform magnetic field. Okay, and this is our set of conductor. So as per Faraday law of electromagnetic induction, if there is relative motions between this bar magnet and set of conductor, then only EMF is produced inside the conductor. Agree? Now, suppose this is our alternating wave, varying with time. So it has some frequency. Means the alternating wave refers to electrical energy which varying with time. Okay, ये हमारी electrical energy जो time के according vary कर रही है. Got it? Now, first conclusion of Faraday law is what? Actually, if there is relative motions between this bar magnet and set of conductor, then only EMF is induced inside the conductor. Means anyhow, हमें इस system पर EMF induced करनी है. EMF induced करनी है. Means what? हमारी इस system पे हमारी EMF आनी चाहिए, present होनी चाहिए. Anyhow, अब आप बार मैग्नेट को मोशन मिलाओ या आप सेट ऑफ कंडक्टर को मोशन मिलाओ, बट दोनों में रिलेटिव मोशन होनी चाहिए.
मींस एनी हाउ आपको इंड्यूस्ड ईएमएफ कंडक्टर्स में क्रिएट करनी है। बट मैं अब क्या करूंगा, मेरे पास एक अल्टरनेटिंग वेव है, अल्टरनेटिंग नेचर की वेव है, मींस इलेक्ट्रिकल एनर्जी विच इज वेरिंग विद टाइम। अल्टरनेटिंग मैं बोल रहा हूं मींस रेफर्स टू फ्रीक्वेंसी एंड फ्रीक्वेंसी इज व्हाट साइकल्स पर सेकंड। ओके मींस ये हमारी क्या वेरिंग विद टाइम। अब मैं इस अल्टरनेटिंग वेव को ही डायरेक्टली अगर मैं सिस्टम में फीड कर दूं तो मैं डायरेक्टली जो हमारी अल्टरनेटिंग वेव है उसी को मैं सिस्टम में फीड कर रहा हूं। ओके सेट ऑफ कंडक्टर दैट इज प्राइमरी वाइंडिंग एंड सेकेंडरी वाइंडिंग स्टैटिक इन नेचर, और वी कैन से आवर मैग्नेट बार मैग्नेट लाइक ट्रांसफार्मर कोर विच इज ऑल्सो स्टैटिक इन नेचर, प्राइमरी वाइंडिंग सेकेंडरी वाइंडिंग मैग्नेट ओके मैग्नेटिक कोर वी कैन से ट्रांसफार्मर कोर ऑल आर इज इन स्टैटिक इन नेचर। ओके बट मैं क्या कर रहा हूं डायरेक्टली अल्टरनेटिंग वे भी मैं सेट ऑफ कंडक्टर्स के अंदर फीड कर रहा हूं। हो गई ये मैं फ्रिंज यूज़ हमारी सेट ऑफ कंडक्टर सिंपल। ओके सेम हम लोग यहां पर काम करते हैं, दैट्स व्हाई हम लोग एसी सप्लाई ट्रांसफार्मर में करते हैं, इनपुट जो होती है हमारी एसी इनपुट होती है, दैट्स व्हाई। ओके लास्ट लेक्चर में भी आपको मैंने रीजन बताया था टेक्निकली, ये भी एक नेक्स्ट टेक्निकल रीजन है। गॉट इट, इतने आपको क्लियर है। नाउ अब जो हमारी अल्टरनेटिंग वेव जो होगी, अब हमारे इनपुट ट्रांसफार्मर में हम लोगों ने इनपुट फीड किया एंड नाउ दैट अल्टरनेटिंग वेव ओके प्रोड्यूस मैग्नेटिक फ्लक्स इनसाइड द प्राइमरी वाइंडिंग और वी कैन से प्राइमरी सर्किट। सो दिस साइड वी कॉल प्राइमरी सर्किट, ये हमारी प्राइमरी सर्किट होती है और वी कैन से प्राइमरी वाइंडिंग। जितने क्लियर है, तो अब हमारी ड्यू टू अल्टरनेटिंग वेव ओके इससे हमारी क्या होगी मैग्नेटिक फ्लक्स प्रोड्यूस्ड होगी कंडक्टर में, एंड जो मैग्नेटिक फ्लक्स जो प्रोड्यूस्ड होगी वो भी हमारी क्या होगी अल्टरनेटिंग होगी। ओके वो भी हमारी अल्टरनेटिंग नेचर की होगी एंड यहां पर हमारी मैग्नेटिक फ्लक्स प्रोड्यूस हो चुकी है। सो आई रिपोर्ट सेकेंड स्टेटमेंट ऑफ फैराडे, मोर द मैग्नेटिक फ्लक्स लिंक्ड विद द कंडक्टर मोर द ईएमएफ इज इंड्यूस्ड। अब हमारे यहां पर अल्टरनेटिंग मैग्नेटिक फ्लक्स है, अब वो हमारी क्या करे इस कंडक्टर, ये हमारी कंडक्टर है, अब इस कंडक्टर से वो लिंक हो रही है, मींस जितनी नंबर ऑफ कंडक्टर्स ज्यादा होगी हमारी उतनी ज्यादा ईएमएफ प्रोड्यूस्ड होगी एज पर फैराडे सेकेंड लॉ। मोर मैग्नेटिक फ्लक्स लिंक्ड विद द मोर नंबर ऑफ कंडक्टर विच लीड्स टू मोर ईएमएफ इंड्यूस्ड इनसाइड द कंडक्टर। ओके इतने क्लियर है। नाउ अब यहां पर हमारी क्या हो रही है अल्टरनेटिंग फ्लक्स, ये हमारी जो होती है अल्टरनेटिंग फ्लक्स एंड ये अल्टरनेटिंग फ्लक्स अब हमारी क्या होती है विद द हेल्प ऑफ ट्रांसफार्मर कोर ये ट्रैवल करती है, ये एक इंटेंडेड पाथ होती है जो आप देख रहे हो, ये हमारी क्या है दिस इज व्हाट कॉल्ड ट्रांसफार्मर कोर, दिस इज आवर ट्रांसफार्मर कोर विच इज मेड अप ऑफ सॉफ्ट आयरन, ये हमारी एक इंटेंडेड पाथ प्रोवाइड करती है फ्लक्स को ट्रैवल करने के लिए। तो यहां से हमारी फ्लक्स जो होती है आप देख सकते हो ये हमारी ट्रैवल कर रही है, ये हमारी सेकेंडरी साइड में हमारी फ्लक्स रीच कर रही है, दिस इज व्हाट कॉल्ड सेकेंडरी सर्किट। ओके आप देख सकते हो सेकेंडरी सर्किट में हमारी लोड कनेक्ट है। ओके सेकेंडरी सर्किट इतने क्लियर है। ओके अल्टरनेटिंग वेव हम लोगों ने फीड किया एज ए इनपुट जिससे हमारी अल्टरनेटिंग मैग्नेटिक फ्लक्स क्रिएट हुई। ओके यहां पर हमारी इंड्यूस्ड ईएमएफ प्रोड्यूस्ड हुई, अब जो हमारी अल्टरनेटिंग फ्लक्स जो हो रही है वो हमारी ये इंटेंडेड पाथ से हमारी ट्रैवल कर रही है, इंटेंडेड पाथ रेफर टू आवर ट्रांसफार्मर कोर और वी कैन से सॉफ्ट आयरन के थ्रू हमारी ट्रैवल कर रही है एंड ये हमारी नेक्स्ट सर्किट पे हमारी जा रही है, वो हमारी सर्किट होती है सेकेंडरी सर्किट। इतने क्लियर है ना। अब मैं बात करूंगा इंटेंडेड पाथ, मैंने बोला ओके मींस अब यहां पर भी सेम प्रिंसिपल आप अप्लाई करो, अब जो हमारी मैग्नेटिक फ्लक्स अब हमारी सेकेंडरी सर्किट पे जा रही है अब यहां पर भी नंबर ऑफ टर्न्स पे डिपेंड करेगी, मींस हमारी यहां पर भी सेम मैग्नेटिक फ्लक्स इफ लिंक्ड विद अगेन नंबर ऑफ कंडक्टर, इफ मोर मैग्नेटिक फ्लक्स लिंक्ड विद द मोर नंबर ऑफ कंडक्टर मोर ईएमएफ इंड्यूस्ड इनसाइड द कंडक्टर। ओके तो यहां पर भी हमारी मैग्नेटिक फ्लक्स क्या करेगी कंडक्टर के साथ लिंक करेगी ओके जिससे हमारी ईएमएफ इंड्यूस्ड होगी सेकेंडरी साइड। इतने क्लियर है ओके नाउ अब मैं आपको बताता हूं जो हमारी ये ट्रांसफॉर्मर होती है ट्रांसफॉर्मर कोर
ओके, ये मैंने जो इंटेंडेंट पाथ बोला, ओके, तो एक्चुअली जो ट्रांसफार्मर कोर होनी चाहिए वो हमारी इसकी हाई परमेबिलिटी होनी चाहिए, म्यूआर जो होनी चाहिए इसकी हाई होनी चाहिए। व्हाई? क्योंकि जो हमारी म्यूआर अगर हाई होगी तो हमारी रिलक्टेंस लो होगी। सो नाउ अवर न्यू क्वेश्चन इज व्हाट इज रिलक्टेंस। रिलक्टेंस इज जस्ट लाइक अ रेजिस्टेंस इन इलेक्ट्रिकल सर्किट। इलेक्ट्रिकल सर्किट में आप लोगों ने रेजिस्टेंस पढ़ा था, रेजिस्टेंस क्या करती है, इट अपोजेस द फ्लो ऑफ करंट। सेम इन रिलक्टेंस, रिलक्टेंस क्या करती है, इट अपोजेस द फ्लो ऑफ मैग्नेटिक फ्लक्स। तो हमें जो हमारी इंटेंडेंट पाथ है जहां से हमारी मैग्नेटिक फ्लक्स जो हो रही है ट्रेवल कर रही है उसकी रिलक्टेंस जो होनी चाहिए एज पॉसिबल एज लो होनी चाहिए, जिससे इजिली हमारी फ्लक्स जो होगी प्राइमरी सर्किट से सेकेंडरी सर्किट ट्रेवल कर पाएंगे। क्लियर? ओके, सो अब मैं आपको बताता हूं रिलेशन। इस ये हमारी रिप्रेजेंटेशन होती है रिलक्टेंस इज इक्वल टू एल बाय ए इंटू म्यू नॉट इंटू म्यू आर। ये हमारी रिलेटिव परमेबिलिटी होती है। रिलेटिव परमेबिलिटी क्या बताती है? कंडक्टिविटी। ये हमारी कंडक्टिविटी बताती है। मोर रिलेटिव परमेबिलिटी मोर कंडक्टिव। जितनी ज्यादा रिलेटिव परमेबिलिटी होगी उतनी कम हमारी रिलक्टेंस होगी। ओके, जितनी कम रिलक्टेंस होगी उतनी इजिली हमारी फ्लक्स जो होगी, मैग्नेटिक फ्लक्स जो होगी हमारी इजिली प्राइमरी सर्किट टू सेकेंडरी सर्किट में रीच कर पाएगी। अगर हमारी रिलक्टेंस हाई होगी तो अगेन रिलक्टेंस की काम क्या होती है, इट अपोजेस द फ्लो ऑफ मैग्नेटिक फ्लक्स। अब ये क्या करेगी, अपोज करना स्टार्ट करेगी, तो हमारी लेस मैग्नेटिक फ्लक्स हमारी सेकेंडरी सर्किट पर जाएगी। ओके, तो ये हमारी कॉन्सेप्ट्स होती है। एंड इट ऑल्सो डिपेंड्स ऑन लेंथ, मीन्स ये हमारी जो लेंथ है, हमारी लेंथ ऑफ ट्रांसफार्मर कोर, एंड एरिया मीन्स एरिया, मीन्स लेस एरिया मोर रिलक्टेंस, लो एरिया लेस रिलक्टेंस, बट इसकी एक लिमिटेशन होती है। ओके, तो हमें म्यूआर हाई रखनी चाहिए। ओके, म्यूआर हमारी हाई रखनी चाहिए। ओके, तो दैट्स व्हाई वी चूज सॉफ्ट आयरन। सॉफ्ट आयरन की हमारी म्यूआर जो होती है, रिलेटिव परमिटिविटी होती है, वो थाउजेंड्स होती है। ओके, इतनी आपको क्लियर है? नाउ सेकंड कॉन्सेप्ट, एक्चुअली न्यू वर्ड मैं इंट्रोड्यूस करना चाहूंगा। जो भी हमारी मैग्नेटिक फ्लक्स, ओके, जो हमारी प्राइमरी टू सेकेंडरी ट्रेवल कर रही है, मींस ये क्या है, यूजफुल फ्लक्स है। दिस इज व्हाट ओनली कॉल्ड यूजफुल फ्लक्स। एक्चुअली जो हमारी अल्टरनेटिंग वेव हम लोगों ने इनपुट फीड किया है जो हमारी ट्रांसफॉर्मर पे, तो ड्यू टू अल्टरनेटिंग वेव हमारी क्या हो रही है, मैग्नेटिक फ्लक्स प्रोड्यूस हो रही है। ओके, एंड वो मैग्नेटिक फ्लक्स हमारी कंडक्टर के साथ, सेट ऑफ कंडक्टर के साथ हमारी लिंक कर रही है, जिससे हमारी ईएमएफ इंड्यूस हो रही है। तो जो मैग्नेटिक फ्लक्स जो है, जो हमारी मैग्नेटिक फ्लक्स जो है, ओके, तो वो हमारी मैग्नेटिक फ्लक्स रेफर्स टू टोटल मैग्नेटिक फ्लक्स। वहां पर हमारी टोटल मैग्नेटिक फ्लक्स हमारी प्रोड्यूस्ड हो रही है। हमारी इनपुट हम लोगों ने अल्टरनेटिंग वेव फीड किया, सो ड्यू टू मीन्स इनपुट ऑफ अल्टरनेटिंग वेव हमारी कुछ वी कैन से मैग्नेटिक फ्लक्स प्रोड्यूस हो रही है। तो वो जो हमारी मैग्नेटिक फ्लक्स है विच रेफर्स टू टोटल मैग्नेटिक फ्लक्स, दैट इज फाइव टी, टोटल मैग्नेटिक फ्लक्स फाइव टी, दैट इज टोटल मैग्नेटिक फ्लक्स अवेलेबल एट द प्राइमरी सर्किट। ये हमारी टोटल मैग्नेटिक फ्लक्स है। नाउ अब जो हमारी हो रही है, जो हमारी प्राइमरी सर्किट टू सेकेंडरी सर्किट, मीन्स मैग्नेटिक फ्लक्स जो हमारी सेकेंडरी सर्किट यूज कर रही है प्राइमरी सर्किट की, वो हमारी यूजफुल फ्लक्स होती है। और वी कैन से यूजफुल मैग्नेटिक फ्लक्स विच इज डिनोटेड बाय फाइ यू, ओके, प्लस। नाउ वन मोर फ्लक्स दैट इज कॉल्ड लीकेज फ्लक्स विच इज डिनोटेड बाय फाइ एल। इस कॉन्सेप्ट से हमारी बहुत कुछ अभी क्लियर होने वाली है। सो इस इक्वेशन से हम बहुत कुछ सीखने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल टोटल फ्लक्स, टोटल फ्लक्स अगेन, ओके, जो भी हमारी अल्टरनेटिंग वेव थी हम लोगों ने इनपुट प्रोवाइड किया जिससे हमारी टोटल मैग्नेटिक फ्लक्स, मींस मैग्नेटिक फ्लक्स हमारी प्राइमरी सर्किट पे जनरेट हुई, वो हमारी टोटल मैग्नेटिक फ्लक्स होती है। नाउ यूजफुल फ्लक्स, यूजफुल फ्लक्स जो भी हमारी फ्लक्स जो हो रही है, ओके, यहां पर कुछ लॉसेस हो रही, उस लॉसेस पर मैं आऊंगा। ओके, तो जो भी हमारी यूजफुल फ्लक्स मीन्स व्हाट, प्राइमरी सर्किट की जो भी फ्लक्स है, मैग्नेटिक फ्लक्स है, ओके, सेकेंडरी सर्किट उस मैग्नेटिक फ्लक्स, प्राइमरी सर्किट की मैग्नेटिक फ्लक्स को यूज करके जो हमारी ईएमएफ इंड्यूस कर रही है, वो हमारी यूजफुल फ्लक्स है। ओके, नाउ लीकेज फ्लक्स। नाउ अभी हमारी प्राइमरी सर्किट है, सो सराउंडिंग, प्राइमरी सर्किट के सराउंडिंग में हमारी क्या हो सकती है, एयर हो सकती है, वैक्यूम हो सकती है। क्लियर?
एयर हो सकती है, वैक्यूम हो सकती है, सब मीडियम इज प्रेजेंट हो जाते हैं नो। यहाँ पर कुछ मीडियम है, यहाँ पर कुछ हमारे क्या है, मीडियम है। व्हाट इट ऑल सो ड्यू टू प्रेजेंस ऑफ मीडियम, मीडियम इट मे बी एयर, इट मे बी वैक्यूम, एंड व्हाट इज द रिलेटिव परमिटिविटी ऑफ एयर एंड वैक्यूम, दैट इज म्यू आर ऑफ एयर और वैक्यूम, ये हमारी कितनी होती है, 1। यहां पर हमारी कुछ रिलेटिव परमिबिलिटी है, ओके, एंड रिलेटिव परमिबिलिटी रेफर्स टू व्हाट, कंडक्टिविटी, ओके। ऑल्दो रिलेटिव परमिबिलिटी वेरी लेस है, बट कुछ ओके कुछ कंडक्टिविटी यहां पर होगी, मीन्स हमारी कुछ मैग्नेटिक फ्लक्स यहां पर सर्किट कंप्लीट करेगी। मैं बताता हूं, सारी चीजें बताऊंगा। Now, अब आप मुझे बताओ, हमारी जो टोटल फ्लक्स है, हमारी फाइटी है, विच इज अवेलेबल इन द प्राइमरी सर्किट, ओके। नाउ टेक वन केस, ओके, अज्यूम आवर टोटल फ्लक्स फाइटी इज इक्वल टू 1 वेबर, विच इज अवेलेबल एट द प्राइमरी सर्किट, ओके, एंड आवर यूजफुल फ्लक्स, और वी कैन से फाइ यू, यूजफुल फ्लक्स इज इक्वल टू 0.98 वेबर, यूजफुल फ्लक्स, ओके। सो व्हाट इज लीकेज फ्लक्स, ओके, व्हाट इज लीकेज फ्लक्स, लीकेज फ्लक्स फाइ एल इज इक्वल टू 0.02 वेबर, सो दिस इज आवर लीकेज फ्लक्स, ओके। कुछ लीकेज हुई है, मीन्स यहां पर कुछ कोई मीडियम है, विच मीडियम, दैट इज मे बी एयर और वैक्यूम, ओके, तो यहां पर हमारी कुछ लीकेज हुई। नाउ अब मैं बात करता हूं नंबर ऑफ टर्म्स, सपोज केस 1, इफ N2 ग्रेटर देन N1, ये हमारे N2 है एंड ये हमारी N1, N1 रेफर टू नंबर ऑफ कंडक्टर इन प्राइमरी सर्किट और वाइंडिंग, एंड N2 रेफर्स टू नंबर ऑफ कंडक्टर इन सेकेंडरी वाइंडिंग। सपोज N2 इज ग्रेटर देन N1, नाउ एज पर फैराडे लॉ, ओके, इफ मैग्नेटिक फ्लक्स लिंक विद मोर कंडक्टर, मोर EMF इज इंड्यूस्ड, ओके, मीन्स ये तो हमारे क्लियर हो गई, अगर हमारी N2 ग्रेटर होगी तो हमारी मैग्नेटिक फ्लक्स मोर नंबर ऑफ कंडक्टर के साथ लिंक्ड होगी, मीन्स हमारी E2 एज कंपेयर टू E1, मीन्स हमारी E2 जो होगी हमारी ग्रेटर होगी एज पर फैराडे लॉ, ओके, फैराडे सेकंड लॉ, एंड ऑल्सो हमारी इक्वेशन क्या होती है, E = -N(d5/dt), ओके, डायरेक्टली डिपेंड ऑन N नंबर ऑफ टर्न्स, ओके, एंड प्रैक्टिकली आप ऐसे भी समझ सकते हो, मैग्नेटिक means flux is more linked with more number of conductor, which means more EMF is induced. Okay, now second case, if N1 greater than N2, if N1 greater than N2, means what? Now at primary circuit or at primary winding, magnetic flux is linked with more number of conductor. Hence, in primary winding, EMF induced is more as compared to secondary winding. So, hamari in this case, E1 greater than E2. आपको क्लियर होनी चाहिए। सो इन फर्स्ट केस दैट इज N2 ग्रेटर देन N1, मींस हमारी सेकेंडरी में अगर हमारी इंड्यूस्ड EMF ज्यादा है तो उसे मैं कहूंगा स्टेप अप ट्रांसफार्मर। स्टेप अप ट्रांसफार्मर की एग्जांपल है योर इंसिनरेटर एंड बॉयलर, बर्नर ट्रांसफार्मर, ये हमारी स्टेप अप ट्रांसफार्मर की एप्लीकेशंस। नाउ कम टू आवर इलेक्ट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम ऑन बोर्ड शिप। आई नो ये इसकी पूरी अच्छे से लेक्चर्स आने वाली है, ओके, सो जनरेटर 1, जनरेटर 2, जनरेटर 3, एंड यहाँ पर हमारी एयर सर्किट ब्रेकर है, तो आप देख सकते हो, सपोर्ट अगर हमारी जनरेटर से अगर हमारी 440 वोल्टेज प्रोड्यूस हो रही है, तो अब हमारी जो बॉयलर बर्नर ट्रांसफार्मर, इंसिनरेटर बर्नर ट्रांसफार्मर, वहां पर जो हमारी वोल्टेज होती है, इट अप्रोक्स 8,000, 10,000 हमारी वोल्टेज होती है, ओके, तो उससे कैसे हम इंक्रीज करते हैं वोल्टेज को, ओके, एक लेवल से अलग लेवल पर हम ले जा रहे हैं, हाउ, बिकॉज ऑफ स्टेप अप ट्रांसफार्मर। तो आप जब उसे ओवरऑल करोगे ना, इंसिनरेटर और बॉयलर बर्नर ट्रांसफार्मर, तो आप ऑब्जर्व करोगे उसकी सेकेंडरी में नंबर ऑफ टर्न्स काफी ज्यादा होते हैं, ओके, बिकॉज सेकेंडरी में हमारी EMF इंड्यूस्ड हो रही है, उससे हमारी कनेक्ट होती है लोड, क्लियर है। नाउ कम टू आवर सेकेंड सिचुएशन, दैट इज N1 ग्रेटर देन N2, मींस हमारी प्राइमरी नंबर ऑफ टर्न्स हमारी ग्रेटर एज कंपेयर टू सेकेंडरी। तो ये हमारी कहां आपको देखने को मिलेगी, लाइक इन केस ऑफ नेविगेशनल लाइट, ओके, यहां पर हमारी क्या होती है, नेविगेशनल लाइट आप देख सकते हो सर्किट में 440 वोल्ट, ओके, 440 वोल्ट। अब हमारी ट्रांसफार्मर, ओके, ये हमारी सिंबल होती है स्टेप डाउन की, आप देख सकते हो मैंने शो किया प्राइमरी में नंबर ऑफ टर्न्स ग्रेटर एज कंपेयर टू सेकेंडरी, ओके, अब ये ट्रांसफार्मर आप देख सकते हो 110 वोल्ट में रिड्यूस होगी। क्यों रिड्यूस हुई, बिकॉज हमारी इन सेकेंड केस N2
एन टू इज लेसर देन एन वन, तो हमारी जो आउटपुट होगी और बोल सकते हो जो सेकेंडरी में जो हमारी मैग्नेटिक फ्लक्स होगी वो लेस नंबर ऑफ कंडक्टर के साथ लिंक होगी एज कम्पेयर टू प्राइमरी, सो हमारी लेस इंड्यूस्ड ईएमएफ प्रोड्यूस होगी एज पर प्राइमरी. ओके, तो ये हमारा 110 वोल्ट व्हिच इज यूटिलाइज्ड फॉर नेविगेशनल लाइट. एंड सेकेंड केस जो हमारी फर्स्ट केस थी स्टेप अप ट्रांसफार्मर, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं स्टेप अप ट्रांसफार्मर की सिंबल ये होती है, सेकेंडरी में नंबर ऑफ टर्न्स ज्यादा है. ओके, तो ये सारी कॉन्सेप्ट आपको याद रखनी है, व्हाट इज स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, व्हाट इज स्टेप अप ट्रांसफार्मर, ये पूरी एप्लीकेशन पता होनी चाहिए, हर चीज बेसिक्स कोशिश करो कवर करने की. ओके, सो आप इजीली कर पाओगे. ओके, इलेक्ट्रिकल मशीन बहुत ज्यादा टफ सब्जेक्ट होती नहीं है. ओके, इतनी क्लियर है. सो अगर आपको कोई डाउट है नीचे तो प्लीज कमेंट बॉक्स में आप नीचे कमेंट कर सकते हो. एंड स्टे ट्यून्ड, स्टे कनेक्टेड. नेक्स्ट लेक्चर्स में हम लॉसेस पर मिलेंगे, व्हाट आर द लॉसेस इन ट्रांसफार्मर. ओके, सो स्टे ट्यून्ड, स्टे कनेक्टेड, लेट्स लर्न एंड ग्रो टुगेदर विद मरीन ट्यूटर. थैंक यू.